हेलो गाइस, वेलकम बैक टू iTech हब हिंदी यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है ध्रुवीन। रिसेंटली आईफोन यूजर्स को iOS 17 को अपडेट करने के बाद आईफोन नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम आ रही है। बहुत ही सारे आईफोन यूजर्स का कहना है कि हमको कोई टेक्स्ट मैसेजेस को रिसीविंग टाइम, ईमेल या तो कोई सोशल मीडिया एप्लीकेशन जैसे कि इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप जैसी एप्लीकेशन से हमको नोटिफिकेशन साउंड नहीं आ रहा है। बहुत सारे यूजर्स का तो यही कहना है कि हमने सभी सॉल्यूशंस ट्राई के लिए बट हमारे आईफोन में ये प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो रहा है। सो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपने अभी तक मेरी चैनल को लाइक कमेंट से सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कमेंट से सब्सक्राइब कर दीजिए। ये प्रॉब्लम को अपने आईफोन के अंदर फिक्स करने के लिए सबसे पहले आपको अपने आईफोन के अंदर सेटिंग्स ऐप को ओपन करना होगा। सेटिंग्स ऐप को ओपन करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके आपको नोटिफिकेशंस का ऑप्शन मिलता है, वहाँ पे टैप करना होगा। नोटिफिकेशंस के अंदर आपको यहाँ पे नंबर ऑफ एप्लीकेशंस मिल जाएगी। जो एप्लीकेशंस में नोटिफिकेशन साउंड वर्क नहीं कर रहा है उसको ओपन कर लीजिए। मैसेजेस को ओपन करने के बाद यहाँ पे एलो नोटिफिकेशंस ऑफ हो तो सबसे पहले आपको एलो नोटिफिकेशंस को ऑन कर देना होगा। सेकंड सेटिंग्स की बात करें तो आपके आईफोन की कोई भी एप्लीकेशंस की नोटिफिकेशंस में लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशंस ऑफ होगा तो आईफोन की नोटिफिकेशंस का साउंड नहीं आएगा। जो एप्लीकेशंस का साउंड नहीं आ रहा है उसका मेक श्योर कि लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशंस ऑन होना चाहिए। थर्ड वन सेटिंग्स की बात करें तो बहुत ही सारे यूजर्स बोलते हैं कि हमारे डिफरेंट एप्लीकेशंस के डिफरेंट साउंड आ रहे हैं। उसके लिए सिंपली आपको साउंड पे क्लिक करके यहाँ पे नंबर ऑफ साउंड्स मिल जाएगा, वहाँ से कोई भी एक सिलेक्ट करके इजीली साउंड को चेंज कर सकते हो। इस तरह से इजीली आप अपने आईफोन के अंदर नोटिफिकेशन साउंड का प्रॉब्लम iOS 17 को अपडेट करने के बाद फिक्स कर सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा एंड हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट से सब्सक्राइब आपके फ्रेंड को भी शेयर कर देना ताकि ऐसी अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स के वीडियो लाता रहूँगा। थैंक यू सो मच, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।